अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों क्या हाल, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हमारे पास गाड़ी है मर्सिडीज़ 2013 मॉडल, और गाड़ी में मिसिंग है। थोड़ी सी गाड़ी चलती है 80 और 100 की स्पीड पर चलती है, तो फिर हमारी गाड़ी की चेक लाइट ऑन होती है और गाड़ी में मिसिंग आ जाती है। तो कोड हमने चेक किया है, मिसफायर 3 नंबर सिलेंडर का है कोड ये, और चेक करते हैं। हमारा 3 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा, इसमें कोयल का मसला या प्लग का मसला चेक करते हैं, या वायरिंग का इशू है। ये गाड़ी में मिसिंग है और चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है। 3 नंबर सिलेंडर हमारा काम नहीं कर रहा, तो हम खोलते हैं 3 नंबर सिलेंडर की कोयल और प्लग, और फिर आपके साथ शेयर करेंगे कि किस चीज़ में मसला है। तो हम चेक करते हैं, हमारा 3 नंबर सिलेंडर की जो कोयल है वो काम कर रही है। हमारी कोयल तो ये देखे काम कर रही है, और अब इसका प्लग खोलते हैं, चेक करते हैं। बात का कोयल जो साइड से शॉर्ट हो जाती है। ये कोयल हमारी बिल्कुल ओके है। अब इसका प्लग खोलते हैं और इसका प्लग चेंज करके हम चेक करते हैं। तो दोस्तों हमने कोयल चेक की है, हमारी कोयल बिल्कुल ओके है। तो फॉल्ट हमारे इस प्लग में है। ये हमारा जो प्लग है ये नहीं सही है, और इसका जो प्लग है वो रिप्लेस करेंगे तो हमारी गाड़ी क्लियर हो जाएगी इंशाल्लाह। तो दोस्तों हमारी गाड़ी होगी मुकम्मल। इसमें प्लग का इशू था, हम ड्राइवरिंग कर रहे हैं, जो कस्टमर है वो भी हमारे साथ है। पहले गाड़ी में फॉल्ट था कि गाड़ी 80-100 की स्पीड पे जब जाती थी तो उसका चेक लाइट बल जाती थी, और इसमें 3 नंबर सिलेंडर में मिसिंग आती थी। तो हमारी गाड़ी होगी है मुकम्मल। इसमें प्लग का इशू था, दुआ में याद रखना। इमरान इलेक्ट्रिशियन, हाईवे रोड, फोर्टाबाद।